फ्रॉम बोया वायर्ड माइक टू डिजिटेक टू होलीलैंड लार्ज मार्क 2। और ये तीनों ही माइक मेरे 3 टाइम बताते हैं, और शॉर्ट में बोलूं तो यार मेरी औकात बताते हैं। सो व्हेन आई स्टार्टेड यूट्यूब आई स्टार्टेड विद दिस वायर्ड माइक, क्योंकि उस टाइम मेरे पास इतनी सेविंग्स नहीं थी और मैं किसी से पैसे भी नहीं लेना चाहता था। एंड देन आई स्विच टू डिजिटेक। जब मुझे लगी कि भाई मुझे अब थोड़ा सा दूर जाके भी शूट करना है, तो आई परचेज दिस माइक। देन आई स्विच टू लार्ज मार्क 2 बिकॉज आई कैन अफोर्ड दिस माइक। बट आई लर्नड मोर फ्रॉम दिस वायर्ड माइक, क्योंकि जब आप वायर्ड माइक से शूट करते हो, कई बार ये जब एक दूसरे से ऐसे टकराते भी तो भी आवाजें आती हैं। सो यू टेक केयर ऑफ दिस, एंड व्हेन यू स्टार्टिंग विद समथिंग जिसके साथ आप स्ट्रगल करते हो, यू लर्न मोर कि भाई इसकी आवाज आई थी, इसको ऐसे नहीं ऐसे शूट करना चाहिए था, किस एंगल पे अपना माइक रखना है, मुझे बेस्ट ऑडियो के लिए क्या प्रैक्टिस। यस, दिस इज मोर कंफर्टेबल, बट मोस्ट ऑफ द लर्निंग्स आर फ्रॉम दिस माइक ओनली। सो कुछ भी ना स्टार्ट करने से अच्छा है कि यार हम कुछ छोटे से स्टार्ट कर लें, एंड देयर विल बी टाइम व्हेन यू कैन अफोर्ड गुड थिंग्स व्हिच कैन स्पीड अप योर वर्क।